इनका 3 महीना में डॉक्टर साहब। अच्छा 1 मिनट दवाइयाँ गिनना पड़ेगा। अच्छा खांसी जो था आपको जी खांसी कितना दिन से था? 3-4 महीने था। 4 महीना से था। तो किडनी फेलियर का दवाई चल रहा था, उसी में खांसी का चला है। अच्छा खांसी के लिए सिरप भी काफी पिए थे? हाँ बहुत सिरप बहुत पिए थे। कितना लगभग पिए होंगे? 15 सिरप किया। 15 से ज्यादा। बहुत कंपनी का। बहुत कंपनी। अच्छा कोई बात नहीं है। तो अब खांसी कैसा है आपका? खांसी एकदम कंट्रोल है। एकदम कंट्रोल है। अच्छा सांस जो है किडनी के वजह से, जो किडनी फेलियर है आपका, क्रिएटिनिन भी बढ़ा हुआ था, पहले से तो नॉर्मल है, पहले से काफी घटा है। और ये जो दवाई खा रहे हैं अपने यहाँ का, तो इससे अभी कैसा महसूस कर रहे हैं पहले से? अच्छा ही महसूस हो रहा है। पूरा ठीक ठाक? भूख भी लगो को। भूख भी लग रहा है ना? हाँ, खाने में स्वाद लगता है। खाने में स्वाद नहीं आता था, लेकिन खाने में स्वाद आता खाना ठीक है को कि नो सब दवा खाली नहीं तो आज एकदम देखबे नहीं कर है। हाँ स्वाद नहीं रहा। ना तड़िया बैठ गेले खाए बिना। अब तो सब चीज अच्छा है। आकड़ी बैठ गया था। हाँ ई कंठिया सुकार गेले मैं खाली थी कंठिया सुकार गेले। स्वाद नहीं लगता। कुछ स्वादे ने वो की मार रहले। तो अब जो है खाना भी ठीक से खा रहे हैं, आपका शरीर में अब ताकत ही मिल रहा है। अब तो नहीं लगता है कि अब बीमार है। रोड पर ने किलोमीटर 2 किलोमीटर टहल भी लेते हैं। हाँ सब अच्छा ये जो खांसी के चलते आप काफी परेशान थे जी। जिस समय आप आए थे, तो सेकेंड बार भी बहुत तकलीफ में थे कि ये खांसी जा नहीं रहा, हफनी भी बहुत ज्यादा था। इतना बोलते थे, खांसी न बोलते थे ना। हाँ ना खांसी न सुन। अब नहीं हो रहा है। ठीक है, तो वही जो भी चिकित्सक इसको देखेंगे, जो एज के चिकित्सक हैं, उनके लिए खास करके इस पे कमेंट करेंगे, बताएंगे। इनका 3 महीना बताया ना खांसी? 3 महीना से खांसी थी लगभग, है ना? और खांसी इतना ज़्यादा था कि मतलब 2-3 बात बोलने पे ही खांसी होती थी, है ना? मतलब खांसी कंटिन्यू होते रहता था। रात में भी होता होगा? तो रात तो रात भर सोते नहीं होंगे सही से? अब तो खूब सुनतो हम रो बोला नींद ना आए हो बोले रहती नींद ना आया बोले। ठीक है, अब नींद आ रहा है? नींद आया वही। चलिए आपका हार्ट में दिक्कत है। पढ़े से पहुंच गए। 6 आदमी पकड़ के इनको लेके आए थे ना? आंजिए ने कोई तरकारीये ने मुँह देखो लिए एकदम कोई तरकारीये पर लगो लेकिन घिन लगा। अब तरकारिया अच्छा लगता है अब ना? तो सब चीज खाइए डॉक्टर साहब, ऐसा नहीं है। चलिए अब आप ठीक हैं? खाली देखिन कालखिन वक्त 6 महीना के नहीं दवाई तो चलाना पड़ेगा, ठीक हो जाने से ना जैसे दवा कालखिन का आने जो की जांच कंप्लीट कर ले करना, हाँ वो जांच भी करवा लेना है तो 6 महीना पुरले जी कर ले। नहीं वो पूरा हो जाएगा। हाँ, देख लेते हैं, इसमें लिखा हुआ डेट तो लिखा हुआ रहता है। नहीं अभी नहीं हुआ है मामा। कितना दिन बाकी? अभी तो वही लगभग 4 महीना हुआ है। 4 महीना पूरा हुआ है। हाँ। अंग्रेजियों